Hello students, welcome to my channel Learning with Pushpanjali Jalia. Today we will do question answers of the lesson Little Tiger, Big Tiger. So let's start. If you have book, you can open page number 71. For the story of this lesson, you have to watch my other video which I will give the link in description. From there also you can get. Okay, now we will do new words. We will read new words and we will make sentence of each word. Okay, let's start. New words. Shady. Shady meaning is full of shade. Shady means full of shade. Jahan shade bahut. Chaya means bahut ho. We were walking on a shady road. I saw a tiger hiding in the shady woods. Number two, bellowed. Bellowed means a roaring, shout or sound. Bahut jor se dahate hue kuch sound aana. I bellowed in pain at home. Bellowed को हम कैसे use कर सकते हैं? जैसे कि जब दर्द होता है तो मैं बहुत जोरों की चीखती हूँ. The bull bellowed during the fight. जब बैल के बीच में fighting होती है तो they roar. Okay, they shout. Number three, twist. Twist means to give a sudden jerk. अचानक से थोड़ा सा हिलना. Example sentences. Her mouth twitched after hearing the news. इसमें क्या कहा गया है कि उसका मुंह जो है वह twitched हो गया था after hearing the news. हाँ, mouth बिल्कुल हिलने लगा था अचानक से. Our car twitched in the midway. बीच रास्ते में ही हमारी कार रुक गई और हिलने लगी. Pounced. Pounced meaning to attack suddenly. Achanak se attack karna, hamla karna. The tiger pounced on the deer. Tiger ne deer par achanak se hamla ki. The dog pounced hurriedly over the cat. Dog ne bahut jaldi hi achanak se cat par hamla kiya. Grunt. Short and deep sound. एक तो short होगी, बहुत लंबी तो नहीं होगी, लेकिन deep sound होगा. The pig grunts in hunger. जब भूख लगती है तो pig की जो चिंघाड़ होती है वो उसको grunt कहा जाता है. He grunts for the permission from his mother. कोई भी बच्चा होता है अपने पेरेंट्स से परमिशन मांगने के लिए थोड़ा सा चिल्लाता है या फिर थोड़े जोर से बोलता है ना, उसी को कहते हैं grunts. Next is game. An interesting activity to be played with others. Game work क्या होता है? गेम खेल होता है जो एक्टिविटीज हमें दूसरों के साथ करने में या खेलने में मजा आता है. We example sentences. We won the game by 2 runs. Hum 2 runs se game jeet gaye. Indoor games are better than outdoor games. Glistened. Glistened means shine karna. To shine with a sparkling light. Aisa lagta hai jaise sparkle kar chamak raha ho tare ki jaise. His cheeks glistened with tears. Suddenly, उसके गाल, दोनों ही गाल अचानक से आंसू से चमक उठे. My eyes glistened with joy. मेरे आंखें चमकने लगे खुशी से. Roared. A full deep cry. Roar जो होता है वह short cry नहीं बल्कि कि deep cry होता है. Full deep cry. बहुत जोरों के चिंघाड़ना. The
लायन रोड इन एंगर, गुस्से में लायन बहुत जोरों का दहाड़ता है। रीता रोड फॉर अप्रूवल, सेम रोर वर्ड हम लोग किसी आदमी पर भी यूज कर सकते हैं। इसी को मैंने यूज करके दिखाया है कि रीता जो है एक लड़की है, वह चिल्ला रही थी अपने किसी एप्लीकेशन को अप्रूव कराना था उसको। फीजेंट, फीजेंट इज अ लॉन्ग टेल बर्ड हंटेड फॉर फूड, खाना खाने के लिए फूड के हिसाब से खाते हैं लोग इसको मीट बना के। तो एक लंबा सा टेल मीन्स टेल वाला बर्ड। द फीजेंट पॉपुलेशन इज डिक्रीजिंग डे बाई डे, फीजेंट गिव्स एग्स, फीजेंट हमें क्या देती है, एग्स देती है। फोल, फोल ए डोमेस्टिक बर्ड फॉर ईटिंग और प्रोड्यूसिंग एग्स, घर में पालते हैं एक चिड़िया जिसको जो साइज में छोटा होता है कबूतर के जितना, कबूतर से भी थोड़ा छोटा ही होता है, उसको खाने के लिए और उसके अंडे खाने के लिए ये हमें पालते हैं लोग। We domesticate fowl for food, हम फूड के लिए पालते हैं। My father went to hunt fowl early in the morning, मेरे पापा फोल को हंट करने के लिए, शिकार करने के लिए अर्ली निकल जाते हैं घर से जल्दी। नेक्स्ट क्वेश्चन इज क्वेश्चन नंबर वन, रीडिंग इज फन, टेक द राइट आंसर, दैट मीन्स देयर इज अ क्वेश्चन एंड फोर ऑप्शंस वेर गिवन, व्हाट वी हैव टू डू इज वी हैव टू टेक द राइट आंसर। नंबर वन, Where did the mother tiger and her small tiger cub live? कहाँ रहते थे दोनों? Near a river, near a mountain, near a forest, near a sea. कहाँ रहते थे? हाँ, near a river. That means A वाला option आएगा, ठीक है? What did the mother tiger hunt? When the sky was dark, what did the mother tiger hunt when the sky was dark? जब dark में कौन सा किस चीज का hunting होती थी? Number A option, sheep and goats, deer and pigs, fish and frogs, donkeys and horses. Right, you are very right, deer and pigs का hunting करते थे, that means option C is right. What did the tiger cub catch one night? एक रात को tiger cub ने क्या पकड़ा था? Tiger cub catch what? A deer? No, a pig? No, a frog? Yes, a frog. Tiger cub catch a frog one night. What? Question number two. What happened to the little tiger cub when he chased the frog? जब उसने पीछा किया frog का, तो क्या हुआ उस समय? The frog hopped away when the little tiger cub chased the frog. Frog जो है वो jump करके, hop करके निकल गया, जबकि little tiger उसका chase कर रहा था, पीछा कर रहा था. Next, word building. Match the animals with the young ones. Some pictures are given. Children, you look at these pictures. Do you recognize? आप पहचान रहे हैं इन सबको? ये एनिमल्स के बच्चे हैं, बेबी एनिमल्स है, ओके? बेबी एनिमल्स के नाम आप लोग जानते होंगे, किटन, देन काफ, कॉल्ड, पप्पी, पिग, कब, किड, लैम्ब एंड डकलिंग। तो इन वन कॉलम देयर इज द नेम ऑफ एनिमल्स, इन द अदर कॉलम देयर आर द नेम ऑफ द बेबी एनिमल्स। सो वी हैव टू मैच कॉलम नंबर, हमें कॉलम नंबर ए का वर्ड जो है एनिमल को एनिमल के बच्चे के साथ मैच कराना है। जैसे कि हॉर्स, हॉर्स हॉर्स के बेबी को क्या कहते हैं? कॉल्ट। डॉग, डॉग, पप्पी, कैट, किटन, काउ, काफ, पिग, पिगलेट, टाइगर, कब,
ship, lamb. Sheep, lamb को याद रखने का और भी एक तरीका है, Mary had a little lamb, आपको नर्सरी राइम्स जरूर पता हो था. गोट, गोट के बच्चे को किड कहते हैं. डक, डकलिंग, हो गया. ओके, दिस यू आप लोग ऐसे मैच करेंगे और उसके बाद इसको आमने सामने ऐसे लिखेंगे. हॉर्स कॉल्ड, डॉग पप्पी. ओके, दिस वे उस ऐसे लिखने से आपको याद करने में भी अच्छा रहेगा. इन सबको सिर्फ लिखना नहीं है, याद भी करना है विद स्पेलिंग. नेक्स्ट इज ऑल्सो अ वर्ड गेम. कैन यू प्लेस दीज लेटर्स इन देयर राइट ऑर्डर टू फॉर्म द नेम्स ऑफ एनिमल्स. क्या इसमें कुछ जंबल वर्ड दिए हैं, उसको हमें करेक्ट वे में लिखना है ताकि उससे एक एनिमल का नाम आए, फॉर्म कर सके. एस ई एम ओ यू, ये क्या बनेगा? आपको मेरे से सुनने से पहले खुद से ट्राई करना है. माउस, एम ओ यू एस ई, एम ओ यू एस ई. बच्चे इसे लिखते समय मेरा इस पेंसिल से हैंडराइटिंग खराब होती है, इसलिए मैं यहां बता रही हूं. ठीक है, नेक्स्ट वन इज हॉर्स, देन लायन, देन शिप, देन डियर, बुल, टाइगर, वुल्फ. ओके, इसी तरह से आपको जंबल वर्ड को करेक्ट करके लिखना है. नाउ ओपन पेज नंबर 73. देयर इज अ क्वेश्चन. द एनिमल्स Birds in column A have to reach their home in column B. Okay, column A में animals और birds के नाम है, उन्हें अपने घर तक पहुंचाना है. Find out where they live. तो means name of animal is given and where they live. That means उनका रहने का जगह भी लिखा है. Like this is divided into two columns. और B आपके बुक में इस तरह से होगा, लाइक दिस. ओके, पिक्चर्स आर आल्सो गिवन, पिक्चर्स आर आल्सो गिवन. इसमें एक स्पाइडर है, स्पाइडर लिव्स इन वेब, बर्ड्स लिव्स इन नेस्ट, अ बी लिव्स इन हाइव, बी हाइव. ओके, लाइक दिस आपको इसमें भी मैच करने हैं. रैबिट लिव्स इन बरो, ant lives in ant hill, like this. A bee lives, pehle aayega lives in a hive. In sentence aapko likhna hai, an ant lives in a ant hill. A duck lives in a where? Pond. Okay, a rabbit lives in a burrow. This way you have to putting serial numbers 1, 2, 3, 4 and you have to write this in a sentence. A spider lives in a web. A sparrow lives in a nest. Oh, maine tiger chhod diya na. A tiger lives in a den. Ye bana hua hai. So आपको आंसर भी लिखने हैं लाइक दिस. ओके, 1, 2, 3, 4, 5, 6. अ स्पैरो लिव्स इन अ नेस्ट, अ रैबिट लिव्स इन अ बरो, अ डक लिव्स इन अ पॉन्ड, अ स्पाइडर लिव्स इन अ वेब, एंड एंट लिव्स इन एन एंट हिल, अ बी लिव्स इन अ हाइव. नेक्स्ट क्वेश्चन, लेट्स राइट. Now write six sentences from the pictures given in exercise 3 of word building. One has been done for you. A tiger lives in a den. Ye maine kara diya. Next, talk time. The little tiger cub slipped away when his mother was asleep. Jab mother so rahi thi, the little tiger jo hai, cub hai jo, wo slipped away, door chala jata hai. He soon got into trouble. Lekin wo फंस जाता है किसी मुसीबत में.
Tell the class about a similar incident when you did not listen to your parents and found yourself in trouble. आप ऐसा कुछ लिखिए जब आपने अपने पेरेंट्स की बात नहीं सुनी और जिस कारण से आप ट्रबल में पड़ गई थी, मुसीबत में। तो बच्चों ये आपको खुद से लिखना है, अपने पेरेंट्स के साथ बात कीजिए, आपको जितने भी इंसिडेंट्स याद है। मगर फिर भी मैं आप लोगों को, क्योंकि आप लोगों को सेंटेंस मेकिंग का प्रॉब्लम हो सकता है, तो मैं थोड़ा सा आंसर लिख के बता रही हूँ। One day it was raining heavily outside. एक दिन बहुत जोरों की बारिश हो रही थी बाहर। I wanted to go out and play with my friends in the evening. मैं अपने दोस्तों के साथ बाहर निकल के खेलना चाहती थी। I asked my mother, but she refused to let me go. लेकिन उसने मना कर दिया मम्मी ने। After half an hour, I slipped away from home and went outside to play. लेकिन आधा घंटे बाद मैंने चुपके से निकल गई घर से खेलने के लिए। When I went inside the park, the guard locked the door from outside and went back away. लेकिन जब मैं कार पार्क में घुसी तो ड्राइवर उसके गार्ड ने क्या किया, पार्क में जो गार्ड रहता है उसने लॉक कर दिया गेट को, क्योंकि बंद होने का टाइम हो गया था पार्क, और वह तो चला गया और मैं अंदर बंद हो गई। आई गॉट वेरी स्केयर्ड, मैं बहुत डर गई। एज आई वॉज नॉट एबल टू सी एनी वन नियर बाय, क्योंकि मुझे कोई भी आस पास दिख नहीं रहा था। आई स्टार्टेड crying, roaring and crying. मैं चिल्लाने लगी, रोने लगी। My mother came running away to the park to search me. लेकिन मेरी मम्मी उसी समय ढूंढते हुए पार्क में पहुंच गई और तब मुझे मेरी जान में जान आई। तो इस तरह की कोई ना कोई आपके साथ भी ऐसा कोई घटना घटा होगा तो आप जरूर लिखेगा, ये खुद से करिएगा। I felt guilty and said sorry to her. हमें तब मम्मी से सॉरी कहना चाहिए। Now team time, इसको एक ग्रुप में करना है, ओके? Make groups, ग्रुप्स बनाओ बच्चों को। अब बच्चों के अपने one person from each group should act like this. इसमें एक्टिंग करनी है। The mother tiger, इस लेसन को पढ़िए, इस लेसन का वीडियो देखिए मेरा, और उसके बाद आप जो मदर टाइगर है उसका एक्टिंग किसी को करना है। द कब, कब का एक्टिंग करना है। द लार्ज मेल टाइगर, उसका भी। द फ्रॉग, कोई तो फ्रॉग भी बनेगा। द सांबर एंड ककड़ियर, द लंगूर मंकी। नाउ एक्ट आउट द स्टोरी फर्स्ट इन योर ओन लैंग्वेज एंड देन इन इंग्लिश। बच्चों इसको तो स्टोरी को आपको एक्ट करना है। यू हैव टू डू बाय योरसेल्फ। अगर स्कूल खुला होता तो आप लोग स्कूल में बच्चों के साथ बहुत आराम से कर लेते, बट नाउ इट्स वेरी डिफिकल्ट टू डू विद योर फ्रेंड्स। सो यू ट्राई टू एक्ट at home with your brother and sisters, अपने भाई बहन के साथ कीजिए, मोनो एक्टिंग कीजिए, या तो फिर अकेले हर किसी के कैरेक्टर को निभाइए, ओके? Now next question is say aloud, means इसको हमें जोर जोर से पढ़ना है। इस क्वेश्चन को कभी स्किप मत कीजिएगा, इसको आप पढ़िएगा, तब आपको स्पेलिंग्स पता चलेगा कैसे स्पेलिंग में डिफरेंस आता है और आपकी प्रोनाउंसिएशन बहुत अच्छी हो जाएगी। सेम प्रोनाउंसिएशन का दो वर्ड होते हैं लेकिन उनके स्पेलिंग अलग होते हैं, जैसे कि क्वाइट, क्विट। क्वाइट मीन्स चुप, कीप क्वाइट, क्विट, क्विट मीन्स इसको क्विट करना है, ओके, इससे निकल जाना है। क्वीन, क्वेरल। बिलो, फेलो। शैलो, स्वेलो, ओके। शैलो मीन्स, शैलो मीन्स डीप नहीं है, ज्यादा गहरा नहीं है, ओके। गहरे का ओपोजिट शैलो होता है, मीन्स स्वेलो। स्वेलो इज व्हाट, निगल लेना खाने को, लेकिन इसको शैलो, स्वेलो। इस डिफरेंस को जानने के लिए आपको डिक्टेशन लेना बहुत जरूरी है। आप मेरे वॉइस को सुन के, मेरे आवाज को सुन के, मेरे प्रोनाउंसिएशन को सुन के बिना देखे लिखने का कोशिश कीजिए, ओके? बिग, बिगर, बिगेस्ट। स्मॉल, स्मॉलर, स्मॉलेस्ट। रिच, richer, richest, pounds, bounce. Next,
Who am I? Number 4 question जो इसमें पूछा गया है कि मैं कौन हूँ? Look at the pictures and read the clues. Then complete this crossword puzzle. The first clue is done for you. Look, इसमें कुछ खाने बने हुए हैं. इसमें एक तो ये बना है, देखिए. Number 1 दिया गया है इसमें जो, और इसमें S से start हो रहा है, B में finish हो रहा है. Okay, easy type से ये शेप बनता है और हमें दूसरे सारे करने हैं. इसमें पिक्चर्स भी दिए हैं. आई गेव वूल. तो इस पिक्चर में देखो कि हमें वूल कहाँ से मिलती, इसी से मिलती होगी ना, लैम. आई लैम और शेप, लेकिन इसमें हमें कौन सा ऑप्शन दिया, ओके शेप का दिया है. ओके नंबर 2, आई ले एग्स. पिक्चर में देखिए कौन ले एग्स करता है, और ये नंबर 2 है तो हमें इसमें 2 खोजना है. ये रहा 2. 2 जो है वो डाउनवर्ड आएगा, H E N, hen, hen ले eggs. I give you milk, number 3, where it's given this C O W, cow. I carry loads. मैं loads को carry करता हूँ, तो इसमें number 4 में option ये देखो, horse, H O R S E, horse, H O R S E. I knee कौन करता है, number 5. Number 5 is horse. Okay. I carry loads का मैंने गलत बताया ना. I carry loads, यहाँ पे donkey भी है जो मेरे को नजर में नहीं आया और मैं number नहीं पढ़ पाई. Number 4, आप लोग ये correct कर लीजिएगा. Number 4 is there. Okay, then donkey will come, G O N K E Y, donkey. Next is I knee kaun karta hai, horse. I am man's best friend, number 6. Teen khane bane hain. इसमें क्या आएगा, आपको क्या लगता है कौन है बेस्ट फ्रेंड? डॉग. यस, डी ओ जी. आई लिव इन अ स्टाई. कौन रहता है स्टाई में? यस, पिग. ओके नंबर 7, पेज नंबर 7, पी पी आई जी. इसमें एक क्ल्यू दिया हुआ है, उसी क्ल्यू को आपको ध्यान में रखते हुए वर्ड को बनाने हैं. आई ब्लीट. कौन करता है ब्लीट? नंबर 8, ये है. जी फॉर गोट हो जाएगा, जी ओ ए टी, गोट. गोट का वॉइस ब्लीट करता है, कहा जाता है. आई एम द शिप ऑफ डेजर्ट, दिस इज द कैमल. तो नंबर 9, सी ए एम ई एल, कैमल. ओके सो आप लोग इसको बॉक्स को कंप्लीट कीजिए. And you write like this. Who am I? I give wool, sheep. I lay eggs, hen. Write this. You write like this in your notebook. Okay. I give you milk, cow. I carry loads, donkey. I knee, horse. I am man's best friend, dog. I live in a sty, pig. I bleed, goat. I am the sheep of the desert, camel. So this was the last question. Okay, we have done question answers of this lesson. So बच्चों आप लोगों को कैसा लगा? आप लोग मेरे चैनल को देखते रहिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा. आप लोग बेल आइकन को जरूर दबा दीजिएगा, क्लिक कर दीजिएगा और ये खुद से सब्सक्राइब हो जाएगी. आज के लिए इतना ही. बाय बाय.